मोर की दिलफरेब वीडियो। देखने वाले देखते रह गए। जंगल में मोर नाचा किसने देखा? ये मुहावरा तो सबने सुना ही होगा और मोर को नाचते हुए भी नहीं देखा होगा, लेकिन मोर के उड़ने की वीडियो ने सोशल मीडिया पर मचा दी है धूम। दुनिया का सबसे बड़ा उड़ने वाला खूबसूरत परिंदा मोर कहलाता है। जब वो उड़ता है या अपने पर फैलाता है तो देखने वाले उसे देखते ही रह जाते हैं। इसी तरह की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है कि जिसमें एक बेइंतहा खूबसूरत मोर फ्लैट की एक बालकोनी से उड़कर दूसरी बालकोनी तक जाता है। भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली के एक रिहायशी इलाके में बनाई गई इस मोर की वीडियो ने सोशल मीडिया सार्फिन को अपने शहर में मुब्तला कर दिया। इंस्टाग्राम पर पोस्ट की जाने वाली वीडियो में सारिफ का कहना है कि अगरचे नई दिल्ली या इसके आसपास के इलाकों में मोरों को देखना एक नायाब नजारा है, लेकिन इसे उड़ते हुए देखना और भी दिलफरेब मंजर है। वीडियो देखने वाले सार्फिन ने इसे बेहद पसंद किया और इस खूबसूरत मंजर को नाकाबिले यकीन करार दिया। मज़कूरा वीडियो 4.8 मिलियन से ज्यादा व्यूज, 525,000 लाइक्स के साथ वायरल हो चुकी है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।